बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू pokdeal.com.pk। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो बेसिक एक आपको बताने जा रहे हैं प्लग से करंट डिस्कनेक्ट जब हो जाता है। जो वायर्स डिस्ट्रीब्यूटर कब से आ रही होती हैं प्लग की तरफ, उनका जो करंट डिस्कनेक्ट हो जाता है उसके क्या वजूहात है। उसमें काफ़ी चीज़ें आ जाती हैं क्योंकि कुछ अक्सर लोगों को पता नहीं है। इसमें डिस्ट्रीब्यूटर कप जो है वो दो गाड़ियों में आता है। अब लेटेस्ट जो गाड़ियां आ रही हैं EFI के बाद इलेक्ट्रॉनिक, उनमें तो डिस्ट्रीब्यूटर कप आता ही नहीं है। लेकिन जो पहले एक सादा गाड़ियां आती थी, पॉइंट पे चलती थी, पॉइंट सिस्टम होता था उसमें। दूसरे उसके बाद फिर EFI सिस्टम आ गया। लेकिन उन दोनों सूरतों में डिस्ट्रीब्यूटर कप के अंदर जो है वो एक छोटा सा पार्ट होता है जिसको रूटर कहते हैं, वो अंदर मूव करता है। दोस्तों, डिस्ट्रीब्यूटर कप अक्सर उसमें मसला ये बन जाता है कि उसके अंदर जो है ना कुछ कार्बन जमा हो जाता है, जिसकी वजह से वायर में करंट आगे नहीं सप्लाई होता प्लग को। 3 सिलेंडर है तो 3 प्लग होंगे, मकसद है 4 सिलेंडर गाड़ी में 4 वायर होंगे, 4 प्लग लगे होंगे। इस तरह के डिफरेंट होता है। लेकिन गाड़ियों में होता है डिस्ट्रीब्यूटर कप होता है, पॉइंट सिस्टम और EFI सिस्टम होता है। अक्सर व बेशतर दोस्तों लोग डिस्टर्ब हो जाते हैं। आप लॉन्ग ड्राइव कर रहे हैं या लोकल हैं, सिटी में ड्राइव कर रहे हैं, तो अचानक से गाड़ी आपकी एक प्लग वायर का करंट जब डिस्कनेक्ट होता है, गाड़ी बंद आपकी नहीं होगी लेकिन उसमें वाइब्रेशन शुरू हो जाएगी, इंजन में वाइब्रेशन होगा, मिसिंग करेगी गाड़ी। ये चीजें होती हैं उसमें। अच्छा, इसमें वजूहात ये होती है कि एक तो सबसे मेन डिस्ट्रीब्यूटर कप में अगर 3 सिलेंडर गाड़ी, उसमें 3 प्लग लगे होते हैं, तो उस डिस्ट्रीब्यूटर कप के अंदर से अगर आप देखें, एक सेंटर में एक सिक्का दिया होता है जो रूटर के बिल्कुल सेंटर में टच करता है, उसको स्पार्क देता है। वो स्पार्क आगे रूटर के फ्रंट साइड पे जो एक लोहे का पीस लगा होता है, पीतल का होता है, वो जब रोटेट करता है तो तीनों प्लगों को अंदर से जो छोटे छोटे डिस्ट्रीब्यूटर कप में सिक्के लगे होते हैं उस पर अक्सर कार्बन आ जाता है। वो आगे करंट सप्लाई करता है, जैसे रोटेट करता है वो प्लग में, वायर में करंट सप्लाई होता है। कार्बन आने की वजह से अक्सर बेशतर उसमें वो करंट डिस्कनेक्ट हो जाता है। कार्बन अब सिर्फ उन सिक्कों पे नहीं आता डिस्ट्रीब्यूटर कप पे, बाज औकात ऐसा भी होता है कि उस रूटर के फ्रंट पे जो पीतल है, सेंटर पॉइंट जो होता है रूटर का, उसके ऊपर भी कार्बन आ जाता है और रूटर के फ्रंट साइड पे भी जो है उस पर भी कार्बन आ जाता है। उस वजह से करंट डिस्कनेक्ट होता है। रूटर बेसिक तो पहली बात तो यही है जो आपने आपको बताई। दूसरी चीज ये होती है कि बाज औकात ये भी हो जाता है कि करंट अगर पीछे से सप्लाई ठीक आ रही है, अंदर कार्बन भी नहीं है और रूटर ठीक वर्किंग कर रहा है, तो वायर भी खराब हो सकती है। ये कुछ टिप्स ऐसी हैं जो हम आपको गाइड कर रहे हैं ताकि आप लोग छोटे से फॉल्ट के लिए आप मैकेनिकों के पास या वर्कशॉप में जाने की जरूरत ना पड़े। ये छोटी छोटी चीजें आप खुद भी चेक कर सकते हैं। वायर सही होनी चाहिए, वायर में कहीं कट नहीं होना चाहिए, वायर इंजन के साथ या बॉडी के साथ कहीं टच ना हो और उसमें स्पार्किंग ना हो। अगर स्पार्क कर रही होगी वो वायर, तब भी गाड़ी वाइब्रेट करेगी, मिसिंग भी करेगी, इंजन उसका वाइब्रेट करेगा और गाड़ी का इंजन मिसिंग भी करेगा। वायर भी सही होनी चाहिए और उसके में डिस्ट्रीब्यूटर कप में कार्बन भी नहीं होना चाहिए। ये बेसिक टिप्स थे जो हमने आपको बताई है और आपको इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी गाड़ियों के हवाले से, जो छोटे छोटे फॉल्ट की वजह से लोग वर्कशॉप चले जाते हैं मैकेनिक हजरात के पास और वो बेदरेग होके आपको लूट भी लेते हैं और बड़े से छोटे से फॉल्ट को बड़ा बना के आपको बयान करते हैं आपको, जिसमें आपका नुकसान, माली नुकसान भी होता है और गाड़ी का भी। क्योंकि इस पोजीशन में अक्सर लोग डिफरेंट चीजें चेंज करते रहते हैं। जब चेक करने का सिस्टम का पता ना हो तो उसमें मुख्तलिफ चीजें चेंज करते रहते हैं लोग। अक्सर लोगों की पोजीशन ये होती है कि जब ये मसला दरपेश आते हैं तो वो मैकेनिक के पास जाते हैं, वो कहते हैं जी प्लग चेंज कर दें, कभी कहते हैं वायर प्लग चेंज कर लें, बाज़ औक़ात तो यहाँ तक होता है कि वो कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटर कब चेंज करें क्या, और रूटर को भी चेंज करवा लेते हैं। बाज़ औक़ात जेन्युइन चीज जो लगी होती है उसको पहले चेक करें, अगर उसमें फॉल्ट है, डिफेक्टेड है, वो सही नहीं हो सकती तो फिर जाके आप उसको रिप्लेस करें। अगर वो सही हो जाती है, जेन्युइन चीज आपकी गाड़ी के साथ जो लग के आती है, तो वो बेहतर है कि आप उसी को सेट करके, या अगर कार्बन है या उसमें जो कोई फॉल्ट है उसको एडजस्ट करके लगा लें। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो हमारी पसंद आएगी। अगर पसंद है लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, पॉक डील ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। इस तरह की नई से नई अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। अपने दोस्त अमजद मलिक को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।